दोस्तों आज की इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आपके फ़ोन की भी अगर आवाज़ नहीं आ रही है, आपके फ़ोन के स्पीकर में कुछ चला गया है, कोई डस्ट चला गया, पानी चला गया, कचरा चला गया, अब आपके फ़ोन के जो स्पीकर का है, जो आपके फ़ोन का साउंड कम हो गया है, क्वालिटी कम हो गई है, आवाज़ खर्रा के आ रही है या फिर आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही है, सारी चीज़ों का सोल्यूशन आज आपको यहाँ पर मिलने वाला है। आपको दोस्तों 3 ऐसी सेटिंग्स बताने वाला हूँ जिनका यूज़ अगर आप करते हैं तो आपके फ़ोन की जो दिक्कतें हैं, स्पीकर की जो दिक्कत है, आपके फ़ोन में जो आवाज़ नहीं आ पा रही है ठीक से या बिल्कुल भी नहीं आ रही है, पूरा जीरो आपका जो वॉल्यूम लेवल है पूरा जीरो भी है, तो भी आप कैसे सही कर सकते हैं, कैसे ठीक कर सकते हैं घर बैठे मोबाइल फ़ोन से। देखिए, आपको कहीं मोबाइल को रिपेयर कराने की ज़रूरत नहीं है, आपको उसमें कोई भी चेंजेस करवाने की ज़रूरत नहीं है। आपको आपके फ़ोन में ही वही सेटिंग दिए हुए रहते हैं लेकिन जानकारी नहीं रहती है। आज आपको 1 से लेकर 3 तक के बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग बता रहा हूँ साउंड से रिलेटेड, और थर्ड वाला जो सेटिंग है वो बहुत ही मेन है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, है ना। देखिए दोस्तों, सबसे पहले सेटिंग के बारे में बात करता हूँ। आपको सबसे पहली सेटिंग के लिए आना है गूगल या फिर गूगल क्रोम में। आपको कोई भी एक वेबसाइट जो गूगल इंटरनेट होता है, ये आपको यहाँ पे इस प्रकार से ओपन करना है। जैसे हमने ओपन किया, यहाँ पे आप सर्च करेंगे फिक्स माई स्पीकर। फिक्स माई स्पीकर आप जैसे यहाँ पे लिखते हैं, पहली वेबसाइट आती है, आपको सिंपल इसे ओपन करना है, नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पे इस प्रकार का ये बना हुआ आता है, आपको सिंपल इस पर टच करना है। जैसे ही आप इस पर टच करेंगे यानी क्लिक करेंगे, इसमें से एक ऐसा रेडिएशन ऑन होगा, एक ऐसी ध्वनि उत्पन्न होगी जिससे आपके फ़ोन का जो स्पीकर है उसमें जो भी डस्ट गया है, धूल गया है, पानी की ड्रॉप्स गई हैं, वो सारी चीज़ें वहाँ से बाहर आ जाएगा। आपको अगर इसे चालू करते हैं तो आपके फ़ोन का जो वॉल्यूम लेवल है पूरा बढ़ा देना है, पूरा आपको वॉल्यूम फुल कर देना है, फिर आपको इसे चालू करना है और ये कम से कम आपको 2 से 3 मिनट तक इसे चालू करके रख देना है। और फ़ोन को जब आप इसे चालू करें तो फ़ोन को सीधा रख के खड़ा करें, जिधर से भी आपके फ़ोन में स्पीकर है आप थोड़ा सा ऐसा रखें कि इससे अगर ध्वनि उत्पन्न होगी तो जो फ़ोन के स्पीकर में जो पार्टिकल्स गए हैं वो बाहर आ जाए। इस प्रकार से फ़ोन को आप स्टेबल रखेंगे। इसको आप यहीं से क्लिक करके दोबारा बंद कर सकते हैं। अब बात करते हैं जो दूसरी सेटिंग है, उसके लिए आपको फ़ोन की सेटिंग में आना है, और फ़ोन की सेटिंग में जब आप आओगे तो यहाँ पर देखिए आपको फ़ोन के सेटिंग में आना है और यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन में आना है। साउंड एंड वाइब्रेशन में जब हम आते हैं, नीचे आएंगे, यहाँ पे आप देखेंगे वॉल्यूम बटन फंक्शन, काफ़ी सारी चीज़ें हैं, और मोर साउंड में जाएंगे तो यहाँ पे भी अलग अलग यहाँ पे साउंड की सिस्टम दिए हुए हैं। अब आपको देखना है आपके फ़ोन में कहाँ से साउंड नहीं आ पा रहा है। अगर यहाँ से कोई सेटिंग में कोई दिक्कत है तो आपको वो चेक करना है। हालांकि मेरे फ़ोन में कोई दिक्कत नहीं है, और अगर आपके फ़ोन अलग अलग कंपनी के हैं, जैसे वीवो, ओप्पो, रेडमी, शाओमी, इस प्रकार से मोटोला या फिर और भी जो कंपनीज आती हैं, उनके अगर फ़ोन्स हैं आपके पास तो भाई सेटिंग थोड़ा सा चेंज हो सकता है। और कोई नई सेटिंग्स भी आजकल फ़ोन में आने लगी है जो हमारे फ़ोन में नहीं है, तो आप बोलेंगे भाई इसमें थोड़ा सा चेंजेस है, तो आपको ये चीज़ें देखना है कि कहाँ गलती है। अब जो दोस्तों थर्ड सेटिंग की जो मैं बात कर रहा था, जो कि मोस्टली इम्पोर्टेंट है आज के इस वीडियो के लिए, जिससे आपके फ़ोन का जो है वॉल्यूम लेवल भी अप हो जाएगा, आप बढ़ा सकते हैं। देखिए, उसके लिए आपको सिंपल प्ले स्टोर में आएंगे। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार पे आना है, यहाँ पे आपको सर्च करना है वॉल्यूम बूस्टर। जैसे आप वॉल्यूम बूस्टर सर्च करेंगे, ये वाला एप्लीकेशन यहाँ पे आ जाएगा, सिंपल इसको इंस्टॉल करना है। जैसे हम इसे इंस्टॉल करते हैं, यहाँ पर ये भाई इसका जो प्रोसेसिंग है वो चालू हो गया है। ये इंस्टॉल इसको हो जाने देते हैं, उसके बाद हम आपको बताते हैं कि इस एप्लीकेशन की खास बात क्या है और इससे आप कैसे अपने फ़ोन का वॉल्यूम को बूस्ट कर सकते हैं। ये देखिए, ये जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो गया है, और अब हम इसे डायरेक्ट यहाँ से ओपन करने वाले हैं दोस्तों। ये देखिए इंस्टॉलिंग चालू है, 1 से 2 सेकंड वो वेट करना पड़ेगा। ओपन करते हैं हम डायरेक्ट। देखिए, हम जैसे इसको ओपन किया, यहाँ पे इस प्रकार का ऑप्शन आता है। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन या काफ़ी सारी चीज़ों ये परमिशन मांगेगा, आपको अलाउ करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे सेटिंग का बटन दिखाई देता है, आपको यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दोबारा सेटिंग में क्लिक करना है, और सबसे थर्ड वाला जो सेटिंग है मैक्सिमम अलाउ बूस्ट,
60% पे सेट है, आपको 60% पर ही रखना है। आप इसे अगर ज़्यादा रखेंगे तो आपके फ़ोन का स्पीकर ख़राब भी हो सकता है भाई, इसका रिस्क आप नहीं लें। 60% ये मीडियम है, ये इतना ही आप इसमें रखेंगे। ये पहले से ऑटो सेलेक्ट भी रहता है और आप इससे ज़्यादा दोबारा नहीं बढ़ाएं। आप थोड़ा सा बैक आएंगे, यहाँ पर आपको एक वॉल्यूम लेवल मिलेगा, कितना रखना है इसको, आप पूरा 100 करना है। नीचे जो आपको बूस्ट दिख रहा है इसको 10% करके आपको बढ़ाना है। देखिए पहले आपको 10% इतना किया, बस अब आपको इस प्रकार से कहीं भी वीडियो प्ले करना है और देखना है आवाज़ कितना आपका बढ़ चुका है। अगर अभी भी आपको कम लग रहा है आवाज़, आप वापस इसको ओपन करेंगे और फिर से 10% बढ़ा देंगे। ऐसा करके आपको इसे 50 से 60% तक ही बढ़ाना है और एकदम से पूरा इसका जो बूस्ट है वो नहीं बढ़ाएं, नहीं तो भाई फ़ोन के स्पीकर भी ख़राब हो सकते हैं। बाकी दोस्तों आई होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में नाइस वीडियो या नाइस ट्रिक करके ज़रूर लिख दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कर दीजिए भाई।